तो हेलो फ्रेंड, आपके पास भी बाइक है और आप बाइक पे पीछे बैठने के बाद इससे खट खट से आवाज़ आता है। तो एक बार फ्रेंड यहाँ पे साड़ी गार्ड जो लगा होता है गाड़ी का, वो चेक कर ले फ्रेंड। देखो यहाँ पे इस तरह से ये छेद पड़ जाता है। देखो यहाँ पे ये जो बोल्ट है यहाँ पे टच करता है। कैसा होता है, लेडीज़ यहाँ पे बैठते हैं दोनों पैर रख के, तो ये वाला जो पार्ट है पीछे की तरफ चली जाता है, जो पार्ट है पीछे की तरफ चल जाता है। इस वजह से यहाँ पे देखो इस तरह से यहाँ पे गड्ढा पड़ता है। ये देखो यहाँ पे इसका से घस घस के गड्ढा पड़ता है और खटखट की आवाज़ आती है। तो हमें ऐसा लगता है कि शॉकअप चले गए हैं, बट शॉकअप नहीं जाते हैं। बहुत तो देर के बाद ये शॉकअप जाते हैं, जल्दी से शॉकअप जाते नहीं हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो इसको थोड़ा सा आप टेक्नीशियन से या आप भी खुद किसी चीज़ की मदद से यहाँ पे इसे घिस सकते हो और ये जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्व कर सकते हो। तो इस तरह से ये प्रॉब्लम होता है। देखिए यहाँ से यहाँ पे टच होता है इस तरह से, तो खटखट की आवाज़ आती है।